नमस्कार। मैं आज आपके सम्मुख रख रहा हूँ रश्मि रति सर्ग 5। रश्मि रति महाकवि दिनकर की कर्ण के जीवन पर काव्य कथा है। इस भाग में कुंती कर्ण संवाद है। कुंती युद्ध के पहले कर्ण को यह बतलाने आती है कि वह उसका सबसे बड़ा पुत्र है। वह और कर्ण अपना दुख व्यक्त करता है। यह संवाद एक उच्च दर्जे की काव्य रचना है। तो आपको प्रस्तुत कर रहा हूं रश्मि रति सर्ग 5। आ गया काल विकराल शांति के क्षय का, निर्दिष्ट लग्न धरती पर खंड प्रलय का। हो चुकी पूर्ण योजना नियत की सारी, कल ही होगा आरंभ समर अति भारी। कल जैसे ही पहली मरीच फूटेगी, रण में शर पर चढ़ महामृत्यु छूटेगी। संहार मचेगा तिमिर घोर छाएगा, सारा समाज दृग वंचित हो जाएगा। जन जन स्वजनों के लिए कुटिल यम होगा, परिजन परिजन के हित कृतांत सम होगा। कल से भाई भाई के प्राण हरेंगे, नर ही नर के शोणित में स्नान करेंगे। सुध बुध खो बैठी हुई समर चिंतन में, कुंती व्याकुल हो उठी सोच कुछ मन में। हे राम, नहीं क्या यह संयोग हटेगा, सचमुच ही क्या कुंती का हृदय फटेगा। एक ही गोद के लाल कोख के भाई, सत्य ही लड़ेंगे हो दो और लड़ाई। सत्य ही कर्ण अनुजों का प्राण हरेगा, अथवा अर्जुन के हाथों स्वयं मरेगा। दो में जिसका हुर फटे, फटूंगी मैं ही। जिसकी भी गर्दन कटे, कटूंगी मैं ही। पार्थ को कर्ण या पार्थ कर्ण को मारे, बरसेंगे किस पर मुझे छोड़ अंगारे। भगवान सुनेगा कौन यह मेरी, समझेगा जग में व्यथा कौन यह मेरी। हे राम, निरावृत किए बिना वीणा को, है कौन हरेगा जो मेरी पीड़ा को। गांधारी महिमामयी भीष्म गुरुजन है, धृतराष्ट्र खिन्न जग से हो रहे विमन है। तब भी उनसे यदि कहूँ करेंगे क्या वे, मेरी मणि मेरे हाथ धरेंगे क्या वे। यदि कहूँ युधिष्ठिर से यह मलिन कहानी, गल कर रह जाएगा वह भावुक ज्ञानी। तो चलो कर्ण से ही मिल बात करूं मैं, सामने उसी के अंतर खोल धरूं मैं। लेकिन कैसे उसके समक्ष जाऊंगी, किस तरह उसे अपना मुक्त खिलाऊंगी। मांगता विकल हो वस्तु आज जो मन में, बीता विरुद्ध उसके समग्र जीवन में। क्या समाधान होगा दुष्कृति के क्रम का, उत्तर दूंगी क्या निज आचरण विषम का। किस तरह कहूंगी पुत्र गोद में आ तो, इस पाषाणी जननी का हृदय जुड़ा तो। चिंता उलझी हुई व्यथा में मन से, बाहर आई कुंती कर्ण विदुर भवन से। सामने तपन को देख तनिक घबरा कर, सितकेशी समभ्रम मई चली सकुचा कर। उड़ती वितर्क धागे पर चंग सरीची, सुधियों की सहती चोट प्राण पर तीखी। आशा अभिलाषा भरी डरी भरमाई, कुंती ज्यों तो जाहवी तीर पर आई। दिनमणि पश्चिम की ओर क्षितिज के ऊपर, थे घट उड़ेलते खड़े कनक के भूपर। लालिमा बहा अगजग को नहलाते थे, खुद भी लज्जा से लाल हुए जाते थे। राधे सांध्य पूजन में ध्यान लगाए, था खड़ा विमल जल में युग बाहु उठाए। तन में रवि का अप्रीतम
तेज जगता था। दीपित ललाट उपराग सदृश ललता था, मानो युग स्वर्णमय शिखर मूल में आकर हो बैठ गया सचमुच ही सिमट विभाकर। अथवा मस्तक पर अरुण देवता कोले, हो खड़ा तीर पर गरुड़ पंख निज खोले। यादो अर्चियां विशाल पुनीत अनल की, हो सजा रही आरती विभा मंडल की। अथवा अगाध कंचन में कहीं नहाकर, मैनाक शेल से खड़ा बाहु फैलाकर। सुत की शोभा को देख मोद में फूली कुंती, क्षण भर में व्यथा वेदना भूली। भरकर ममता पै के निष्पलक नयन को, वह खड़ी सींचती रही पुत्र के तन को। आहट पाकर जब ध्यान गया कर्ण ने खोला, कुंती को सम्मुख देख विनत हो बोला। पद पर अंतर का भक्ति भाव धरता हूँ, राधा का सुत मैं देवी नमन करता हूँ। हैं आप कौन, किस लिए यहाँ आई हैं, मेरे निमित्त आदेश कौन लाई है। यह कुरुक्षेत्र की भूमि युद्ध का स्थल है, अस्तमित हुआ चाहता विभा मंडल है। सूना औघट यह घाट महाभयकारी, उस पर भी प्रवया आप अकेली नारी। हैं कौन देवी कहिए, क्या काम करूं मैं, क्या भक्ति भेंट कर चरणों में आन धरूं मैं। सुन गिरा गूढ़ कुंती का धीरज छूटा, भीतर का क्लेश अपार अश्रु बन फूटा। विगलित हो उसके कहा कांपते स्वर से, रे कर्ण बेध मद मुझे निदारुण शर से। राधा का सुत तू नहीं तनय मेरा है, जो धर्मराज का वही वंश तेरा है। तू नहीं सूत का पुत्र राजवंशी है, अर्जुन समान कुरुकुल का ही अंशी है। जिस तरह 3 पुत्रों को मैंने पाया, तो उसी तरह था प्रथम कुक्ष में आया। पा तुझे धन्य थी हुई गोद यह मेरी, मैं ही अभागिनी प्रथा जननी हूँ तेरी। पर मैं कुमारिका थी जब तू आया था, अनमोल लाल मैंने असमय पाया था। अतएव हाय अपने दुध मुहे तनय से, भागना पड़ा मुझको समाज के भय से। बेटा धरती पर बड़ी दीन है नारी, अबला होती सचमुच योषिता कुमारी। है कठिन बंद करना समाज के मुख को, सिर उठाकर पा सकती पतिता निज सुख को। उस पर भी बाल अबोध काल बचपन का, सूझा न शोध मुझको कुछ और पतन का। मंजूषा में धर तुझे वज्र कर मन को, धारा में आई छोड़ हृदय के धन को। संयोग सूत पुतनी ने तुझको पाला, उन दयामयी पर तनिक न मुझे कसाला। ले चल मैं उसके दोनों पांव धरूंगी, अग्रजा मान कर सादर अंक भरूंगी। पर एक बात सुन जो कहने आई हूँ, आदेश नहीं प्रार्थना साथ लाई हूँ। कल कुरुक्षेत्र में जो संग्राम छिड़ेगा क्षत्रिय समाज पर, कल जो प्रलय घिरेगा उसमें न पांडवों के विरुद्ध हो लड़ तू। मत उन्हें मार या उनके हाथों मर तू, मेरे ही सुत में सूत को ही मारे। हो क्रुद्ध परस्पर ही प्रतिशोध उतारे। यह विकट दृश्य मुझसे न सहा जाएगा, और न मुझसे मूक रहा जाएगा। जो चित पर थी अब तक कुरेदती मन को, बतला दूंगी यह बता समग्र भुवन को। भागी थी तुझको छोड़ कभी जिस भय से, फिर कभी न हेरा तुझको जिस संचय से। उस जड़ समाज के सिर पर कंद्रम धरुणी,
डर चुकी बहुत और न अधूर डरूंगी। थी चाह पंख पन प्रक्षालित कर लूं, मरने के पहले तुझे अंक में भर लूं। वह समय आज रण के मिस से आया है, अवसर मैंने भी क्या अद्भुत पाया है। बाजी तो मैं हार चुकी कब को ही, लेकिन विरंज निकला कितना निर्मोही। तुझ तक न आज तक दिया कभी भी आने, यह गोपन जन्म रहस्य तुझे बतलाने। पर पुत्र सोच अन्य था ना तो कुछ मन में, यह भी होता है कभी कभी जीवन में। अब दौड़ वत्स गोदी में वापस आ तू, आ गया निकट विध्वंस न देर लगा तू। जा भूल द्वेष के जहर क्रोध के विष को, रे कर्ण समझ में अब मारेगा किसको। पांचों पांडव हैं अनुज बड़ा तू ही है, अग्रज बन रक्षा हेतु खड़ा तू ही है। नेता बनकर मैं सूत्र समर का ले तू, अनुजों पर छत्र विशाल बाहु का दे तू। संग्राम जीत कर प्राप्त विजय अति भारी, जय मुकुट पहन फिर भोग संपदा सारी। यह नहीं किसी भी छल का आयोजन है, रे पुत्र सत्य ही मैंने किया कथन है। विश्वास न हो तो शपथ कौन मैं खाऊं, किसके प्रणाम के लिए यहाँ बुलाऊं। यह देख पश्चिमी तट के पास गगन है, देवता दीपते जो कनकाभ वसन में। जिनके प्रताप की किरण अजय अद्भुत है, तू उन्हीं अंशुधन का प्रकाशमय सुत है। रुक पिता पूछने लगी अश्रु अंचल से, इतने में आई गिरा गगन मंडल से। कुंती का सारा कथन सत्य कर जाने, माँ की आज्ञा बेटा अवश्य तुम मानो। यह कर दिनेश चट उतर गए अंबर से, हो गए तिरोहित मिलकर किसी लहर से। मानो कुंती का भार भयानक पाकर वे चले गए, दायित्व छोड़ घबरा कर। डूबते सूर्य को नमन निवेदित करके, कुंती के पद की धूल शीश पर धर के, राधे बोलने लगा बड़े ही दुख से। तुम मुझे पुत्र कहने आई किस मुख से, क्या तुम्हें कर्ण से काम सूत है वो तो। माता के तन का मल अपूत है वह तो, तुम बड़े वंश की बेटी ठकुरानी हो। अर्जुन की माता कुरुकुल की रानी हो, मैं नाम गोत्र से हीन दीन खोटा हूँ। सारथी पुत्र हूँ मनुज बड़ा छोटा हूँ, ठकुरानी क्या लेकर तुम मुझे करोगी। मल को पवित्र गोदी में कहाँ धरोगी। है कथा जन्म की ज्ञात न बात बढ़ाओ, मन छेड़ छेड़ मेरी पीड़ा उकसाओ। हूँ खूब जानता किसने मुझे जना था, किसके प्राणों पर मैं दुर्भार बना था। सहविधिक यातना मनुज जन पाता है, धरती पर शिशु भूखा प्यासा आता है। माँ सहज स्नेह से ही प्रेरित बुलाकर, पैपान कराती उर्से उसे लगाकर। मुख चूम जन क्लांति हरण करती है, दृक से निहार अंग में अमृत भरती है। पर मुझे अंक में उठा कर न ले पाई तुम, पै का पहला आहार न दे पाई तुम। उल्टे मुझको असहाय छोड़कर जल में, तुम लौट गई इज्जत से बड़े महल में। मैं बचा अगर तो अपने आयुर्बल से, रक्षा किसने की मेरी काल कवल से। क्या कोर कसर तुमने कोई भी की थी, जीवन के बदले साफ मृत्यु ही दी थी। पर तुमने जब पत्थर का किया कलेजा, असली माता के पास भाग्य ने भेजा। अब जब सब कुछ हो चुका, शेष 2 क्षण है, आखिरी दांव पर लगा हुआ जीवन है। तब प्यार बांध करके अंचल के पट में
आई हो निधि खोजते हुए मरघट में। अपना खोया संसार न तुम पाओगी, राधा माँ का अधिकार न तुम पाओगी। छीनने स्वत उसका तो तुम आई हो, पर कभी बात यह भी मन में लाई हो, उसके सेवा तुमको सुकीर्ति प्यारी है। तू ठकरानी हो, वह केवल नारी है। तुमने तो तन से मुझे काढ़ कर फेंका, उसने अनाथ को हृदय लगा कर सेका। उमड़ी न स्नेह की उज्ज्वल धार हृदय से, तुम सूख गई मुझको पाते ही भय से। पर राधा ने जिस दिन मुझको पाया था, कहते हैं उसको दूध उतर आया था। तुमने जनकर भी नहीं पुत्र कर जाना, उसने पाकर भी मुझे तनय निज माना। अब तुम ही कहो कैसे आत्मा को मारूं, माता कहे उसके बदले तुम्हें पुकारूं। अर्जुन की जननी मुझे न कोई दुख है, ज्यों त्यों मैंने भी दृढ़ लिया निज सुख है। जब भी पीछे की ओर दृष्टि जाती है, चिंतन में भी ये बात नहीं आती है। आचरण तुम्हारा उचित या कि अनुचित था, या असमय मेरा जन नशील विहित था। पर एक बात है जिसे सोचकर मन में मैं जलता ही आया समग्र जीवन में। अज्ञात शील कुलता का विघ्न न माना, भुजबल को मैंने सदा भाग्य कर जाना। बाधाओं के ऊपर चढ़ धूम मचाकर पाया सब कुछ मैंने पौरुष को पाकर। जन्मा लेकर अभिशाप हुआ वरदानी, आया बनकर कंगाल कहाया दानी। दे दिए मोल जो भी जीवन ने मांगे, सिर नहीं झुकाया कभी किसी के आगे। पर हाय हुआ ऐसा क्यों वाम विधाता, मुझ वीर पुत्र को मिली भीरुएं क्यों माता। जो जमकर पत्थर हुई जाति के भय से, संबंध तोड़ भागी तुधमय तने से। मर गई नहीं वह स्वयं, मार सुत को ही। जीना चाहा बन कठिन क्रूर निर्मोही। क्या कहूँ देवी मैं तो ठहरा अनचाह, पर तुमने माँ का खूब चरित्र निभा। था कौन लोभ, थे क्या अरमान हृदय में, देखा तुमने जिनका अवरोध तनय में। शायद यह छोटी बात राज सुख पाओ, वर किसी भूप को तुम रानी कहलाओ। सम्मान मिले यश बढ़े वधु मंडल में, कहलाओ साध्वी सती वाम भूतल में। पाओ सुत भी बलवान पवित्र प्रतापी, मुझसा अध जन्मा नहीं मलिन परितापी। सो धन्य हुई तुम देवी सभी कुछ पाकर, कुछ भी न गवाया तुमने मुझे गंवाकर। पर अंबर पर जिनका प्रदीप जलता है, जिनके अधीन संसार निखिल चलता है, उनकी पोथी में भी कुछ लिखा होगा, कुछ कृत उन्होंने भी तो देखा होगा। धारा पर सत्य जात पुत्र का बहना, माँ का वज्र कठोर दृष्ट वह सेना। फिर उसका होना मग्न अनेक सुखों में, जातक असंग का जलना अमित दुखों में। हम दोनों जब मरकर वापस जाएंगे, ये सभी दृश्य फिर से सम्मुख आएंगे। जग की आंखों ने अपना भेद छिपाकर, नर वृथा तृप्त होता मन को समझाकर। अब रहा न कोई विवर शेष जीवन में, हम भली भांति रक्षित हैं पटावरण में। पर हंसते कहीं अदृश्य जगत के स्वामी, देखते सभी कुछ सब भी अंतर्यामी। सबको सहेज कर नियति कहीं धरती है, सब कुछ अदृश्य पट अंकित करती है। यदि इस पट पर का चित्र नहीं उज्ज्वल हो
काली माँ लगी हो उसमें कोई मल हो, तो रह जाता क्या मूल्य हमारी जय का। जग में संचित कलुषित समृद्ध समुदाय का। पर हाय न तुम में भाव धर्म के जागे, तुम देख नहीं पाई जीवन के आगे। देखा ना दीन कातर बेटे के मुख को, देखा केवल अपने क्षण भंगुर सुख को। विधि का पहला वरदान मिला जब तुमको, गोदी में नन्हा दान मिला जब तुमको। क्यों नहीं वीर माता बन आगे आई, सबके समक्ष निर्भय होकर चिल्लाई। सुन लो समाज के प्रमुख धर्म ध्वजधारी, सुतवती हो गई है अनब्याही न्यारी। अब चाहे तो रहने दो मुझे भवन में, या जातिच्युत कर मुझे भेज दो वन में। पर मैं न प्राण की इस मणि को छोड़ूंगी, मातृत्व धर्म से मुख न कभी मोड़ूंगी। यह बड़े दिव्य उन्मुक्त प्रेम का फल है, जैसा भी है बेटा माँ का संबल है। सोचो जग होकर कुपित दंड क्या देता, कुत्सा कलंक के सिवा और क्या लेता। उड़ जाती रथ सी ग्लानि वायु में खुलकर, तुम हो जाती परिपूत अनल में धुलकर। शायद समाज टूटता वज्र बन तुम पर, शायद गिरते दुख के कराल घन तुम पर। शायद वियुक्त होना पड़ता परिजन से, शायद चल देना पड़ता तुम्हें भवन से। पर सह विपत्ति की मार अड़ी रहती तुम, जग के समक्ष निर्भीक खड़ी रहती तुम। पीस सुधा जहर को देख नहीं घबराती, था क्या प्रेम तो बढ़कर मोल चुकाती। भोगती रात सुख रह कर नहीं महल में, पालती खड़ी हो मुझे कहीं तरुतल में। लूटती जगत में देवी कीर्ति तुम भारी, सती कहती सती सुचरिता नारी। मैं बड़े गर्व से चलता शीश उठाए, मन में समेट कर मन में नहीं चुराए। माता का वस्तु क्या कर्ण पुरुष अवतारी, यदि उसे मिली होती श्री गोद तुम्हारी। पर अब सब कुछ हो चुका व्यर्थ रोना है, गत पर विलाप करना जीवन खोना है। जो छूट चुका कैसे उसको पाऊंगा, लौटूंगा किसके दूर कहाँ जाऊंगा। छीना तो जो सौभाग्य निदारुण होगा, देने आई हो उसे आज तुम रोकर। गंगा जल हो चुका परंतु गरल है, लेना देना उसका अब नहीं सरल है। खोला न गूढ़ जो भेद कभी जीवन में, क्यों उसे खोलती हो अब चौथेपन में। आवरण पड़ा ही सब कुछ पर रहने दो, बाकी परिभव भी मुझको ही सहने दो। पैसे वंचित गोदी से निष्कासित कर, परिवार गोत्र कुल सबसे निर्वासित कर। फेंका तुमने मुझ भाग्यहीन को जैसे, रहने दो त्यक्त विषण आज भी वैसे। है वृथा यत्न है देवी मुझे पाने का, मैं नहीं वंश में फिर वापस जाने का। दीपिता आयु सारी कुलहीन कहा कर, क्या पाऊंगा अब उसे आज अपना कर। यद्यपि जीवन की कथा कलंकमयी है, मेरे समीप लेकिन वह नहीं है। जो कुछ तुमने है कहा बड़े ही दुख से, सुन उसे चुका हूँ मैं केशव के मुख से। जाने सहसा तुम सबने क्या पाया है, जो मुझ पर इतना प्रेम उमड़ आया है। अब तक न स्नेह से कभी किसी ने हेरा सौभाग्य, किंतु जग पड़ा अचानक मेरा। मैं खूब समझता हूँ कि नीति यह क्या है, असमय में जन्मी हुई प्रीति यह क्या है। जोड़ने नहीं बिछड़े वियुक्त कुलजन से, फोड़ने मुझे आई हो दुर्योधन से। सिर पर आके जब हुआ उपस्थित रण है,
हिल उठा सोच परिणाम तुम्हारा मन है। अंक में न तुम मुझको भरने आई हो, कुरुपति को कुछ दुर्बल करने आई हो। अन्यथा स्नेह की वेगमयी यह धारा, तट को मरोड़ झकझोर तोड़ कर कारा। भुजबड़ा खींचने मुझे न क्यों आई थी, पहले क्यों न यह वरदान नहीं लाई थी। केशव पर चिंता डाल अभय हो रहता, इस पार्थ भागशाली का भी क्या रहता। ले गए मांग कर जनक कवच कुंडल को, जननी कुंठित करने आई रूपबल को। लेकिन यह होगा नहीं देवी, तुम जाओ, जैसे भी हो सुत का सौभाग्य मनाओ। दे छोड़ भले ही कभी कृष्ण अर्जुन को, मैं नहीं छोड़ने वाला दुर्योधन को। कुरुपति का मेरा रोम रोम पर ऋण है, आसान न होना उससे कभी उऋण है। छल किया अगर तो क्या जग में यश लूंगा, प्राण ही नहीं तो उसे क्या दूंगा। हो चुका धर्म के ऊपर न्योछावर हूँ, मैं चढ़ा हुआ नैवेद्य देवता पर हूँ। अर्पित प्रसून के लिए न यूं ललचाओ, पूजा की वेदी पर मत हाथ बढ़ाओ। राधे मौन हो रहा विदा निज कह के, आंखों से झरने लगे अश्रु बह बह के। कुंती के मुख में वृता जीभ हिलती थी, कहने की कोई बात नहीं मिलती थी। अंबर पर मोती गुथे शुक्र फैलाकर, अंजन उड़ेल सारे जग में नहलाकर। साड़ी में टाके हुए अनंत सितारे, थी घूम रही तिमिरांचल निशा पसारे। थी दिशा स्तब्ध नीरव समस्त, अब जग था कुंजों पर बोलता न कोई खगता। झिल्ली अपना स्वर कभी कभी भरती थी, जल में जब जब मछली छप छप करती थी। इस सन्नाटे में दो जन सरित किनारे, थे खड़े शिवालित मूक भाग्य के मारे। था सिसक रहा राधे सोच यह मन में, क्यों उबल पड़ा असमय विष कुटिल वचन में। क्या कहे हो यह सोच नहीं पाती थी, कुंती कुत्सा से दीन मरी जाती थी। आखिर समेट निज मन में को कहा प्रथा ने, आई न वेदिका मैं फूल छुटाने। पर के प्रसून को नहीं पर धन को, थी खोज रही थी मैं अपने ही तन को। पर समझ गई वह मुझको नहीं मिलेगा, बिछड़ी डाली का कुसुम न आन खिलेगा। तब जाती हूँ क्या और सकूं कर मैं, दूंगी आके क्या भला और उत्तर में। जो किया दोष जीवन पर दारुण रहकर, मेटूंगी क्षण में उसे बात क्या कहकर। बेटा सचमुच ही बड़ी पापनी हूँ मैं, मानवीय रूप में विकट सांपनी हूँ मैं। मुझसे प्रचंड गतमयी कुटिल हत्यारी, धरती पर होगी कौन दूसरी नारी। तब भी मैंने ताड़ना सुनी जो तुझसे, मेरा मन पाता वही रहा मुझसे। यश और जगत को चलती आई हूँ, पर सदा हृदय तक मैं जलती आई हूँ। तब भी मन में खींची अग्नि की रेखा, त्यागती समय मैंने तुझको जब देखा। पेटिका बीच में डाल रही थी तुझको, टुक टुक तू कैसे ताक रहा था मुझको। वह टुकुर टुकुर कातर अवलोकन तेरा, वो शिलाभूत सर्पणी सदृश मन मेरा। ये दोनों ही सालते रहे हैं मुझको, रे कर्ण सुनाऊं विधा कहाँ तक तुझको। लज्जित होकर तू वृथा वत्स रोता है, निर्दोष सत्य का कब कोमल होता है। धिक्कार नहीं तो मैं क्या और सुनूंगी, कांटे बोए ते कैसे कुसुम चुनूंगी। धिक्कार ग्लानि कुछ सा पछतावे को ही, लेकर तो बीता है जीवन नरमोही। थे अमित बार अरमान हृदय में जागे, धर दूं उधार अंतर में।
तेरे आगे पर कदम उठा पाई न ग्लानि में भरकर, सामने न हो पाई कुत्सा से डरकर। लेकिन जब गुरुकुल पर विनाश छाया है, आखिरी घड़ी ले प्रलय निकट आया है, तब किसी तरह हिम्मत समेट कर आई मैं तेरे पास भाग्य की मारी। सोचा कि आज भी अगर चूक जाऊंगी भीषण अनर्थ फिर रोक नहीं पाऊंगी, इसलिए शक्तियां मन की सभी सजोकर, सब कुछ सहने के लिए समुद्यत होकर आई थी मैं गोपन रस बदलाने, सोदरवत के पातक से तुझे बचाने। सो बता दिया बेटा किस माँ का तू है, तेरे तन में किस कुल का दिव्य लहू है। अब तू स्वतंत्र है, जो चाहे वह कर तू, जा भूल द्वेष अथवा अनुजों से लड़ तू। कर गई कलक जो कसक रही थी मन में, हाँ एक ललक रह जाती छिन्न जीवन में। थे मिले लाल छह पर, वाम विधाता रह गई सदा 5 ही सुतों की माता। अभिलाष लिए तो बहुत बड़ी आई थी, पर आस नहीं अपने बल की लाई थी। था एक भरोसा यही कि तू दानी है, अपने अमोघ करुणा का अभिमानी है। थी विदित वत्स तेरे यह कीर्ति निराली, लौटना न कोई कभी द्वार से खाली। पर मैं अभाग्नि ही अंचल फैलाकर, जा रही रिक्त बेटे से भीख न पाकर। फिर भी तू जीता रहे न अपयश जाने, संसार किसी दिन तुझे पुत्र पहचाने। अब क्षण भर मैं तुझे अंक में भर लूं, आखिरी बार तेरा आलिंगन कर लूं। ममता जमकर हो गई शिला जो मन में, जो शीर फूट कर सूख गया था तन में। वह लहर रहा फिर उर में आज उमड़ कर, वह राह हृदय के कूल किनारे भरकर। गुरुकुल की रानी नहीं कुमारी नारी, वह दीनहीन असहाय ग्लानि की मारी। सिर उठा आज प्राणों में झांक रही है, तुझ पर ममता की चुंबक आंक रही है। इस आत्मदाह पीड़ित विषणन कली को, मुझ में भुज में खोलित हुए दुग्ध रमणी को, छाती के सुत से लगा तनिक रोने दे, जीवन में पहली बार धन्य होने दे। माँ ने बढ़कर जैसे ही कंठ लगाया, हो उठी कंठ के पुलिक कर्ण की काया। संजीवन सी छू गई चीज कुछ तन में, वह चला स्निग्ध पस्रवण कहीं से मन में। पहली वर्षा में मही भीगती जैसे, भीगता रहा कुल काल कर्ण भी वैसे। फिर कंठ छोड़ बोला चरणों पर आकर, मैं धन हुआ बिछुड़ी को दी को पाकर। पर हाय स्वत मेरा ना समय पर लाई, माता सचमुच तुम बड़ी देर कर आई। अतएव न्यास अंचल का ले सकूंगा, पर तुम्हें रिक्त जाने भी न सकूंगा। कि पूर्ण सभी की सभी तरह अभिलाषा, जाने दूं कैसे लेकर तुम्हें निराशा। लेकिन पढ़ता हूं पांव जननी हठ त्यागो, बनकर कठोर मुझको मत मांगो। केवल निमित्त संगर का दुर्योधन है, सच पूछो तो वह कर्ण पार्थ कारण है। छीनो सुयोग मत मुझे अंक में लेकर, यश मुकुट मान कुल जाति प्रतिष्ठा देकर। विष तरह तरह का हंसकर पीता आया, बस एक ध्येय के हित में जीता आया। कर विजित पार्थ को कभी कीर्ति पाऊंगा, अप्रतिम वीर वसुधा का कहलाऊंगा। आ गई घड़ी वह प्रण पूरा करने की, रण में खुरकल मारने और मरने की। इस समय नहीं मुझ में शालित भरो तुम, जीवन से मत मुझे मुख करो तुम। अर्जुन से लड़ना छोड़ कीर्ति क्या लूंगा, क्या स्वयं आप अपने को उत्तर दूंगा। मेरा चरित्र फिर कौन समझ पाएगा, सारा जीवन भी
उलट पुलट जाएगा। तुम दान दान रट रही, किंतु क्यों माता, पुत्र ही रहेगा सदा जगत में दाता। दुनिया तो उससे सदा सभी कुछ लेगी, पर क्या माता भी उसे नहीं कुछ देगी। मैं एक कर्ण अतएव मांग लेता हूँ, बदले में तुमको 4 कर्ण देता हूँ। छोड़ूंगा मैं तो कभी नहीं अर्जुन को, तोड़ूंगा कैसे स्वयं पुरातन प्रण को। पर अन्य पांडवों पर मैं कृपा करूंगा, पाकर भी उनका जीवन नहीं हरूंगा। अब जाओ हर्षित हृदय सोच यह मन में, पालूंगा मैं कुछ कहा उसे मैं रण में। कुंती बोली, रे हटी, दिया क्या तूने, निज को लेकर ले नहीं लिया क्या तूने। बनने आई थी 6 पुत्रों की माता, रह गया वाम का पर वाम ही विधाता। पाकर न एक को और एक को खोकर, मैं चली 4 पुत्रों की माता होकर। वह उठाकर 6 और 4 को भूलो माता, यह निश्चय मान मोद में फूलो। जीते जो भी यह समर झेल दुख भारी, लेकिन होगी मां अंतिम विजय तुम्हारी। रण में कटमर जो भी हानि सहेंगे, 5 ही पांडव किंतु रहेंगे। कुरुपति न जीत कर निकला अगर समर से, या मेरी वीर गति मुझे पार्थ के कर से। तुम इसी तरह गोदी की धनी रहोगी, पुत्रनी 5 पुत्रों की बनी रहोगी। पर कहीं काल का कोप पार्थ पर बीता, वह मरा और दुर्योधन ने रण जीता। मैं एक खेल फिर जग में दिखलाऊंगा, जय छोड़ तुम्हारे पास चला आऊंगा। जग में जो भी निर्दलित प्रताड़ित जन है, जो भी निहीन है, निंदित है, निर्धन है, यह कर्ण उन्हीं का सखा बंधु सहचर है। विधि के विरुद्ध ही उसका रहा समर है। सच है कि पांडवों को न राज्य का सुख है, पर केशव जिनके साथ उन्हें क्या दुख है। उनके बढ़कर मैं क्या उपकार करूंगा, है कौन त्रास केवल मैं जिसे हरूंगा। हाँ, अगर पांडव की न चली इस रण में, वे हुए हतभ्रम किसी तरह जीवन में। राधे न कुरुपति का सहजेता होगा, वह पुनः निस्वह दलितों का नेता होगा। है अभी उदय का लग्न दृश्य सुंदर है, सब और पांडु पुत्रों की कीर्ति प्रखर है। अनुकूल ज्योति की घड़ी न मेरी होगी, मैं आऊंगा जब रात अंधेरी होगी। यशमान प्रतिष्ठा मुकुट नहीं लेने को आऊंगा, कुल को अभयदान देने को परिभव प्रदाव भ्रम भय हरने आऊंगा। दुख में अनुजों को भुज भरने आऊंगा, भीषण विपत्ति में उन्हें जननी अपना कर बांटने दुख आऊंगा हृदय लगाकर। तब में नवीन आभा भरने आऊंगा, किस्मत को फिर ताजा करने आऊंगा। पर नहीं, कृष्ण के कर की झांक जहाँ है, रक्षिका स्वयं अचित की वहाँ जहाँ है, उस भाग्यवान का भाग्य क्षार क्या होगा। सामने किसी दिन अंधकार क्यों होगा। मैं देख रहा हूँ कुरुक्षेत्र के रण को, नाचते हुए मनुजों पर महामरण को। शोणित से भारी मही क्लन लथपथ है, जा रहा किंतु निर्बाध पार्थ का रथ है काट रहे हरि आप तिमिर की कारा। अर्जुन के हित पर बह रही उलट कर धारा, शतपाश व्यर्थ रिपु का दल फैलाता है, वह जाल तोड़कर हर बार निकल जाता। मैं देख रहा हूँ जननी कि कल क्या होगा, इस महासमर का अंतिम फल क्या होगा। लेकिन तब भी मन तनिक न घबराता है, उत्साह और दुगना बढ़ता जाता है। बच चुका काल का पटक भयानक क्षण है, दे रहा निमंत्रण सबको महामरण है। छाती के पूरे पुरुष प्रलय झेलेंगे, सज्जा की उलची लटे खींच खेलेंगे।
कुछ भी न बचेगा शेष, अंत में जाकर विजयी होगा संतुष्ट काल तत्व कर पाकर। कौरव विलीन जिस पथ पर हो जाएंगे, पांडव क्या उससे भिन्न राह पाएंगे। है एक पंथ कोई जीते या हारे, खुद मरे या कि बढ़कर दुश्मन को मारे। एक ही देश दोनों को जाना है, बचने का कोई नहीं बहाना होगा। निस्सार द्रोह की क्रिया व्यर्थ यह रण है, खोखला हमारा और पार्थ का प्रण है। फिर भी जाने किस लिए न हम रुकते हैं, चाहता जिधर है काल उधर झुकते हैं। जीवन सरिता की बड़ी अनोखी गति है, कुछ समझ नहीं पाती मानव की मति है। बहती प्रचंडता से सबको अपना कर सहसा खो जाती महासिंधु को पाकर। फिर लहर धार बुद्ध की नहीं निशानी, सबकी रह जाती केवल एक कहानी। सब मिलकर हो जाते विलय एक ही जल में, मूर्तियां पिघल मिल जाती धातु तरल में। सो इसी पुण्य भू को कुरुक्षेत्र में कल से लहरों में एक आकर मिलेंगे। जल से मूर्तियां खूब आपस में टकराएंगी, तारल्य बीच फिर गल कर खो जाएंगी। आपस में हों हम खरे या कि हों खोटे, पर काल बलि के लिए सभी है छोटे। छोटे होकर कल से सब साथ मरेंगे, शत्रुता न जाने कहाँ समेट धरेंगे। लेकिन चिंता यह वृथा बात जाने दो, जैसा भी हो कल का प्रभाव जाने दो। दिखती किसी भी तरफ न उजाली है, सती आज की रात बड़ी काली है। चंद्रमा सूर्य तम में जब छिप जाते हैं, किरणों के अन्वेषा जब अकुलाते हैं, तब धूमकेतु बस इसी तरह आता है, रोशनी जरा मरघट में फैलाता है। हो रहा मौन राधे चरण को छूकर, दो बिंदु अश्रु के गिरे दृगों से छूकर। बेटे का मस्तक सूंघ बड़े ही दुख से, कुंती लौटी कुछ कहे बिना ही मुख से।